Hello students, welcome again in Arish tutorial, and today we are going to start new topic and the topic is mitochondria. So in previous video we had discussed about two cell organelles named as endoplasmic reticulum as well as Golgi bodies. So in this video we will discuss about mitochondria, history, function and the structure of mitochondria. So first of all we should know that who discovered mitochondria, who gave the name, who gave the term mitochondria, because there are two different scientists who discovered mitochondria and one scientist who named the mitochondria. So the first point is mitochondria was discovered by Kolliker while in muscle cell of insect. Jab wo muscle cell insect ki jo discovery means wo apna research kar rahe the tab unko usme mitochondria dikha. So the scientist who discovered mitochondria is named Kolliker, but unhone us waqt uska mitochondria naam nahi diya tha. After some times another scientist came whose name is benda jo the unhone mitochondria term diya tha. Ye point, ye question aap zarur yaad rakhiyega. Okay, so mitochondria was named, or you can say coined, by Benda. Okay, next point is mitochondria is found in all eukaryotic cell except in prokaryotes and RBCs. Because RBCs में हम आपको पहले बता चुके हैं कि उसमें कोई cell organelles नहीं होता है, कोई nucleus नहीं होता है. Okay, so ये point clear होना चाहिए कि except prokaryotic and RBCs. Next point, mitochondria is essential for aerobic respiration. देखिए यहाँ पे aerobic respiration हमने लिखा है. Aerobic respiration, अभी जब आपको next topic means next year जब आप पढ़ेंगे life processes class 10th में, तो उसमें आपको respiration पढ़ना रहेगा. तो respiration two types का होता है, एक aerobic respiration होता है and the other one is anaerobic respiration. दोनों है क्या, ये मैं आपको orally बता दे रहा हूँ. Aerobic respiration is a type of respiration in which respiration takes place in the presence of oxygen. जिस respiration में oxygen का presence हो उसको हम लोग aerobic respiration कहते हैं, जैसे human beings. Anaerobic respiration means absence of oxygen. जिस organism में respiration हो उसे हम लोग बोलते हैं anaerobic respiration. Anaerobic respiration like yeast में oxygen की requirement नहीं होती है. Okay, so it is essential for aerobic respiration, hence it is known as powerhouse of the cell, because it produces energy in the form of ATP. ATP का full form I think आप सभी लोग को पता होगा, comment में जरूर लिखिएगा और इसको बताना है आपको, ठीक है, कि what is the full form of ATP, एक question है आपके लिए. Next point is mitochondria is double membrane cell organelles. हमने आपको previous video में या उससे पहले video में बताया है कि there are certain cell organelles which have two membrane, there are certain some cell organelles which has single membrane and without membrane. So mitochondria is double membrane cell organelles contain DNA, RNA, ribosomes for synthesis their own protein. Okay, so ye point bahut important hai aapke liye. Mitochondria is double membrane cell organelles. Ye aapko pehle se pata hai ki mitochondria mein double membrane, but it contains DNA, RNA and ribosomes. ओके, क्वेश्चन फिर से यहां पूछ रहे हैं, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ डीएनए, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ आरएनए. आपको ये जरूर बताना है, कमेंट में जरूर लिखिएगा व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ डीएनए एंड आरएनए. सभी को पता होगा बट हम चाहते हैं कि आप बताइए. ओके, सो डीएनए, आरएनए एंड राइबोसोम्स फाउंड इन माइटोकॉन्ड्रिया, दैट्स व्हाई इट सिंथेसाइज देयर ओन प्रोटीन. आफ्टर दैट क्रिस्टे. ओके, ये अभी यहां पे हम आपको स्ट्रक्चर में बताएंगे. ये जो फोल्डिंग है, इनर फोल्डिंग है माइटोकॉन्ड्रिया की, इसी को हम लोग बोलते हैं क्रिस्टे. क्रिस्टे का फंक्शन क्या है, इट इंक्रीज द सरफेस एरिया फॉर एटीपी जनरेटिंग केमिकल रिएक्शन. ओके, मींस प्रीवियस पॉइंट में या इससे पहले पॉइंट में आपने यहां बताया है कि माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज पावर हाउस ऑफ द सेल बिकॉज इट प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. सो एनर्जी प्रोडक्शन के लिए जो माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर है उसमें उसको सरफेस एरिया ज्यादा चाहिए. तो ये जो क्रिस्टे है, ठीक है, ये क्या करता है, सरफेस एरिया इंक्रीज कर देता है ताकि ज्यादा अमाउंट में एटीपी का फॉर्मेशन हो. ओके, नेक्स्ट फंक्शन है, तो द फंक्शन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, बिकॉज इट इज द साइट ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन,
माइटोकॉन्ड्रिया, यहां भी हम बता चुके हैं माइटोकॉन्ड्रिया इज साइट ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन बिकॉज इट प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये पॉइंट आपको याद रखना है, डीएनए हेल्प्स इन, बिकॉज यहां बता चुके हैं ना कि माइटोकॉन्ड्रिया इज डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स, इट हैव ऑन डीएनए आरएनए एंड राइबोसोम. सो डीएनए क्या कर रहा है, डीएनए हेल्प्स इन सेल्फ डुप्लीकेशन. डीएनए जो है सेल्फ डुप्लीकेशन में इसको हेल्प करता है, दैट्स वाई माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स. ये क्वेश्चन आपसे बहुत पूछा जाएगा, विच सेल ऑर्गेनल्स इज नोन एज सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स. सो यू हैव टू आंसर दैट माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनल्स बिकॉज इट हैज ऑन डीएनए आरएनए एंड राइबोसोम्स विच हेल्प्स इन सेल्फ डुप्लीकेशन. सो इट इज ऑल अबाउट माइटोकॉन्ड्रिया. अब हम लोग इसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, तो स्ट्रक्चर देखिए हम आपको पहले बता चुके हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया इज डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स. सो दिस वन इज आउटर मेम्ब्रेन एंड दिस वन इज इनर मेम्ब्रेन. बिटवीन दीज टू मेम्ब्रेन अ स्पेस फिल्ड विथ केमिकल्स नोन एज इनर मेम्ब्रेन स्पेस. इस स्पेस को हम लोग इनर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं. एंड यहां पे आप बता चुके हैं माइटोकॉन्ड्रिया हैव ऑन डीएनए, सो डीएनए मॉलिक्यूल्स इज देयर. ओके, डीएनए प्रेजेंट होता है एंड राइबोसोम्स ऑल्सो देयर. ओके, देन क्रिस्टे, दिस फोल्डिंग इज नोन एज क्रिस्टे विच हेल्प्स इन द प्रोडक्शन ऑफ एटीपी. ये जो है इसको बोलते क्रिस्टे जंक्शन, जहां पे दो क्रिस्टे मींस कि दो क्रिस्टे जब मैच करते हैं अटैच होते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं क्रिस्टे जंक्शन. सो इट इज द स्ट्रक्चर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया. ओके, सो मेन पॉइंट यू शुड लर्न दैट माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज पावर हाउस ऑफ द सेल बिकॉज इट प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. दैट्स व्हाई माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल. ओके, माइटोकॉन्ड्रिया को एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल भी कहा जाता है. अब देखिए कि किस तरह से, थोड़ा सा अगर हम डिटेल पढ़ें कि माइटोकॉन्ड्रिया कैसे एनर्जी प्रोड्यूस करता है. ओके, सो सी, थोड़ा सा हम आपको क्लास 10th का सिलेबस इसमें इंक्लूड हो जाएगा. देखिए हाउ माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव, यू शुड नो दैट माइटोकॉन्ड्रिया इज प्रोड्यूस इन द सेल. यूकैरियोटिक सेल है ये, माइटोकॉन्ड्रिया यहां प्रेजेंट है. ओके, अब आपको पता है कि ब्लड वेसल्स हैं, दिस वन इज ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स, यूकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल है. ओके, और ये है माइटोकॉन्ड्रिया. सो आप बोलते हैं इंस्टेंट एनर्जी कौन सा फूड प्रोवाइड करता है, ग्लूकोज. ग्लूकोज प्रोवाइड इंस्टेंट एनर्जी, दैट्स व्हाई ग्लूकोज इंजेक्ट इनटू द नर्व्स. तो ग्लूकोज जो इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है, हाउ ग्लूकोज प्रोवाइड इंस्टेंट एनर्जी टू द बॉडी और यू कैन से टू द सेल. सपोज ये हमारे ब्लड वेसल्स है जिसमें ग्लूकोज इंजेक्ट किया गया, C6H12O6 इज द फॉर्मूला ऑफ, केमिकल फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज. ओके, देन इट इज एब्जॉर्ब बाई सेल, ये सेल में एब्जॉर्ब हो जाएगा. ठीक है, मींस C6H12O6 कहां पे आ गया, आपके साइटोप्लाज्म में. बहुत ध्यान से समझिएगा. अब देखिए यहां पे ग्लूकोज जो है वो सेल को एनर्जी नहीं प्रोवाइड कर रहा, एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है कौन, माइटोकॉन्ड्रिया. बट हाउ माइटोकॉन्ड्रिया प्रोवाइड एनर्जी टू द सेल. सी, ग्लूकोज का फर्दर ब्रेकडाउन होगा बाय द प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस. ग्लाइकोलिसिस इज अ प्रोसेस इन विच ग्लूकोज मॉलिक्यूल इज फर्दर ब्रेकडाउन. तो ब्रेकडाउन हो जाएगा C3 मॉलिक्यूल में, C6 है ग्लूकोज, तो ये ब्रेकडाउन हो जाएगा C3 कंपाउंड में. ये ब्रेकडाउन हुआ. अब ये जो C3, इसको हम लोग बोलते हैं पाइरुवेट, ये पाइरुवेट कहते हैं इसको. दिस पाइरुवेट देन फर्दर मूव्ड इनटू माइटोकॉन्ड्रिया.
माइटोकॉन्ड्रिया में पाइरुवेट जाएगा और यहां होता है क्रेब्स साइकिल। क्रेब्स साइकिल बाय विच माइटोकॉन्ड्रिया विल प्रोड्यूस इन द फॉर्म ऑफ प्रोड्यूस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी। ये C3 मॉलिक्यूल से माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, जिसको हम लोग किस फॉर्म में लेते हैं, हमारा सेल लेता है एटीपी के फॉर्म में। ओके, दैट्स व्हाई माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज पावर हाउस ऑफ द सेल बिकॉज इट प्रोड्यूस एटीपी। ओके, सो इट इज ऑल अबाउट माइटोकॉन्ड्रिया। ये जो हमने अभी आपको बताया है, ये क्लास 10th में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, व्हाट इज पाइरुवेट, व्हाट इज क्रेब्स साइकिल, ओके, ग्लूकोज, हाउ ग्लूकोज इज फर्दर ब्रेक डाउन इन द सेल। सो इन दिस वीडियो आप इतना जानिए, और जो नेक्स्ट हम लोग सेल ऑर्गेनल्स पढ़ने जा रहे हैं, वो पढ़ने जा रहे हैं प्लास्टिड्स। ओके, तो नेक्स्ट सेल ऑर्गेनल आपका है प्लास्टिड्स। प्लास्टिड इज अ सेल ऑर्गेनल्स विच फाउंड ओनली इन प्लांट सेल। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये जानिए कि जो प्लास्टिड्स है वो प्लांट सेल में पाया जाता है। सो तो प्लास्टिड की जो डिस्कवरी की थी वो की थी हैकल ने। प्लास्टिड वर्ड डिस्कवर्ड बाई हैकल। प्लास्टिड फाउंड इन प्लांट सेल। नेक्स्ट पॉइंट है, प्लास्टिड इज ऑफ थ्री टाइप्स। द फर्स्ट वन इज क्लोरोप्लास्ट, सेकेंड वन इज क्रोमोप्लास्ट, एंड द थर्ड वन इज ल्यूकोप्लास्ट। ओके, सो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ प्लास्टिड्स विच आर फाउंड इन प्लांट सेल। सो क्लोरोप्लास्ट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ फूड। क्रोमोप्लास्ट मीन्स जो ग्रीन पोर्शन होता है प्लांट्स में, वहीं पे क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्रोमोप्लास्ट इज फाउंड इन द कलर्ड पोर्शन लाइक फ्रूट्स एंड फ्लावर्स। मींस जो भी प्लांट में आपको कलर्ड पोर्शन दिख रहे हैं, जो प्लांट में फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स में जो कलर्ड फ्रूट हैं, वो किसकी वजह से होते हैं, क्रोमोप्लास्ट। एंड सर्टेन ऑल्सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिगमेंट्स आर प्रेजेंट विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द कलरेशन इन फ्रूट्स एंड लीव्स। ल्यूकोप्लास्ट फाउंड इन द रूट्स एंड स्टोरेज मटेरियल स्टोर्ड एज फूड। सो इन दिस सेल ऑर्गेनल्स वी विल डिस्कस अबाउट क्लोरोप्लास्ट, बिकॉज यू आर नोइंग दैट क्लोरोप्लास्ट आर द साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस। सो हेयर इज डायग्राम ऑफ क्लोरोप्लास्ट, एंड ये डायग्राम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सो यू शुड लर्न दैट हाउ क्लोरोप्लास्ट वर्क इन अ प्लांट सेल। इन प्रीवियस वीडियो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट क्लोरोप्लास्ट इज डबल मेम्ब्रेन सेल ऑर्गेनल। सो इन क्लोरोप्लास्ट देर आर टू मेम्ब्रेन। ओके, एंड पेबल्स लाइक स्ट्रक्चर आर प्रेजेंट लाइक दिस। ओके, so this is the structure of chloroplast. There are so many structure different types of organelles present in the plant cell, but here we are discussing about chloroplast. So the important function of chloroplast is synthesis of food in plant, means the reaction means photosynthesis reaction takes place in chloroplast. So naming कर दे यहां पर, this one is outer membrane, this one is inner membrane, this one is stroma, stroma lamella.
thylakoid and granum. Okay, so in chloroplast, in chloroplast of plant cell, photosynthesis reaction takes place. This is the thylakoid, एक pebble like structure है जो इस पर रखा हुआ है, इसको आप ऐसे जोड़ते चले जाइए, इसी को हम लोग thylakoid कहते हैं, पूरे structure को granum कहते हैं. So there are two types of reaction या photosynthetic reaction which is known as light reaction as well as dark reaction. So in thylakoid or you can say in granum, small molecules are present which is known as LHC, light harvesting complex, light harvesting complex. The function of LHC is to trap the sunlight and helps in the formation of glucose, and photosynthesis reaction takes place in granum. ये LHC क्या करेगा, sunlight से जो rays आएंगे उनको sunlight को absorb करेगा और यहीं पे photosynthesis reaction होता है, वो भी कौन सा, light reaction. So light reaction takes place in granum, यहां आप लिख सकते हो light reaction. Okay, and in stroma dark reaction takes place. ये आपको क्लास 10 में भी पढ़ना है, यहां मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा बता दे रहा हूं कि इन ग्रैनम लाइट रिएक्शन टेक्स प्लेस बिकॉज लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स और मॉलिक्यूल्स आर प्रेजेंट, दैट्स व्हाई लाइट रिएक्शन टेक्स प्लेस इन ग्रैनम. वेयर एज इन स्ट्रोमा देयर इज नो एलएचसी लाइक कॉम्प्लेक्स आर प्रेजेंट, दैट्स व्हाई डार्क रिएक्शन टेक्स प्लेस इन स्ट्रोमा. दिस वन इज स्ट्रोमा लेमला विच कनेक्ट वन ग्रैनम टू अनदर एंड देयर आर सो मेनी ग्रैनम्स आर प्रेजेंट इन this. Okay, so this is all about plastids. In this video we have discussed about two cell organelles, the first one is mitochondria and the second one is plastids. So I think for mitochondria your doubt is clear, that mitochondria is known as powerhouse of the cell because it produces energy in the form of ATP, that's why mitochondria is also known as energy currency of the cell. And plastids are found in plant cell. It is of three types. The first one is chloroplast, second one is chromoplast, and the third one is leucoplast. Chromoplast is responsible for the photosynthesis process and it is present where green portions are present in plants, whereas chromoplasts are present in the colored portion of plant like fruits and flowers. And leucoplast is present where no coloration is present, means root, or it is used as storage of फूड. ल्यूको देखिए यहां पे जो है क्लोरो, अगर आपको नहीं पता क्लोरो मींस ग्रीन, वेयर एज क्रोमो मींस कलर्ड एंड ल्यूको मींस व्हाइट. ओके, सो इट इज ऑल अबाउट प्लास्टिड्स एज वेल एज माइटोकॉन्ड्रिया. सो इन दिस वीडियो आई हैव आस्क्ड सर्टेन क्वेश्चंस फ्रॉम यू, that what is the full form of ATP, what is the full form of DNA, and what is the full form of RNA. So in this video it is all about two cell organelles. Thank you to all of you for watching us on Aristotelian.